जावेद मोहम्मद का घर है, जो प्रयागराज का मास्टरमाइंड है। आपको मलबे में तब्दील दिखाई दे रहा होगा। पहले मंजिल का भी एक तरफ का हिस्सा पूरी तरह से मलबे में दिख रहा है। ऊपर की छत को भी एक तरफ से आवाज हो दिया गया है और यहाँ पर जाते हैं और आप देखिए बुलडोजर का नाम ले रहा है, चारों तरफ लगातार बुलडोजर की कार्रवाई यहाँ पर जावेद मोहम्मद के घर पर लगातार जावेद मोहम्मद गिर रहा है और छत को यहाँ पर इस वक्त बनाया जा रहा है। आसपास की जो बाउंड्री है घर की वो टूट रही है और यहाँ पर पूरे छत को इस वक्त तोड़ा जा रहा है। जावेद मोहम्मद के घर को 2 तरफ लगातार बुलडोजर चल रहे हैं। आने वाले 1 घंटे में जिस रफ्तार से यहाँ पर बुलडोजर की कार्रवाई जारी है, उससे ये लग रहा है कि आने वाले 1 घंटे में पूरा का पूरा घर गिरा दिया जाएगा। इस पर तोड़ा जा रहा है, दीवारों को तोड़ा जा रहा है। मोहम्मद का घर है। जावेद मोहम्मद जो पिछले कई सालों से अलग अलग वक्त शामिल रहता था और जब पुलिस बैठक बुलाती थी शासन कमेटी की, उसमें भी शामिल होता था, लेकिन उसके बावजूद भी जावेद मोहम्मद ने जो घटना हुई सबसे प्रमुख रोड सामने आया है और इसलिए सबसे पहले प्रयागराज से जावेद मोहम्मद के घर पर ही बुलडोजर की कार्रवाई एक करके एक दीवार से यहाँ पर गिराया जा रहा है, छतों को गिराया जा रहा है। कैमरामैन दिनेश की फोन कर रहा है, इस तरफ क्या हुआ?
After Kanpur, Saharanpur. अच्छा अच्छा। कभी भी गिर सकता है। ऊपर हाथ उठाइए। ओए ओए ओए। बहुत शॉर्ट है, बहुत इसका बहुत शॉर्ट है। वो जब गिरेगा ना ऊपर वाला ज़्यादा तो कुछ नहीं जा बस ये दीवार गई, गिर गया गया।
चल रहा है लाइव का, ये पूछो तो बंद करो लाइव, बंद कर दो, बंद कर दो, पता नहीं आएगा तो बताएंगे ना। वो यहाँ पर बुलाई गई है ताकि बहुत कम समय में बनाया गया था, स्पेस बनाया गया था यहाँ पर। थोड़ी देर में गिरेगा ना सही से। वो बाहर गुस्से में तोड़ता, अब तक ऊपर वाला तोड़ दिया। गिरने वाला नहीं। इधर करना, इधर से लगाना है। अब सामने आप देख रहे होंगे जो ये बिल्डिंग है, अब इसका आखिरी जो हिस्सा बचा हुआ है अब वो जमींदोज होना बाकी है। पूरी बिल्डिंग लगभग पूरी तरह से ध्वस्त हो गई है, लेकिन ये आगे का जो मेन गेट का हिस्सा है, अब ये गेट का हिस्सा अब कुछ ही क्षण बचे हैं कि जब ये भी ध्वस्त हो जाएगा। इसकी जो नींव है अब वो हिलना शुरू हो गई है।